औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करना चाहता हूँ जो मेरे पास बहुत से लोग आते हैं और वो शिकायत करते हैं और उसको हम कहते हैं ब्रुक्सिज़म। ब्रुक्सिज़म क्या होता है? दांतों का पीसना। तो बहुत से लोग आपने देखा है कि वो लोग दांतों को पीसते हैं, बाद लोग सोते में पीसते हैं और बाद लोग जागते में पीसते हैं। ये वो वाली बात नहीं कर रहे जो गुस्से में पीसते हैं, ये वो है जो सोते और जागते में गैर इरादी तौर पे आप दांतों को पीस रहे होते हैं। और ये जो दांतों का पीसना है ये बाद दफ़ा खुद को भी पता नहीं चलता और आप दूसरा कोई निशानदेही करता है और बाद दफ़ा खुद को पता चलता है। इसके अंदर नुकसान ये होता है कि बाद दफ़ा इससे आपके दांत घिस सकते हैं, दांत ढीले पड़ सकते हैं, दांतों को नुकसान पहुंच सकता है। जो आपके एक जहाँ पे जबड़े के साथ एक होता है जिसको हम कहते हैं टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट, इस पे असर पड़ सकता है। तो ये सब चीज़ें हैं जिसकी वजह से ब्रुक्सिज़म का इलाज ज़रूरी है। ब्रुक्सिज़म की जो वजूहात हैं, कई अवामिल हैं जिनके अंदर जहनी दबाव, बेचैनी, जज्बाती तनाव, गुस्सा और बाज़ शख्सियतों में ये सब चीज़ें ज़्यादा होती हैं। बाज़ शख्सियतें हैं जो ज़्यादा ब्रुक्सिज़म करती हैं। नींद की ख़राबी, दांतों की अगर कोई प्रॉब्लम है, दांतों की बेतरतीबी है, बाज़ औक़ात कैफ़ीन, तंबाकू और अल्कोहल का इस्तेमाल है। ये आदत बाज़ लोगों में कम होती है, वक्ती होती है और बाज़ लोगों में ज़्यादा अरसे के लिए हो जाती है। उमूमन बच्चों में ज़्यादा होती है लेकिन बाद दफ़ा बड़ों में भी हो सकती है। और इस बीमारी में जो नुमाया इसकी अलामात हैं वो दांतों का घिस जाना है। इसके अलावा मरीज को जबड़ों में दर्द या अकड़ाव यहाँ पे महसूस होता है और ये दर्द और अकड़ाव बाद दफ़ा एंग्जाइटी से भी होता है। सुबह उठते वक्त जबड़े की थकन होती है, चबाने में तकलीफ, सर दर्द होने लगता है। ये इसकी वजह से रैफर्ड पेन सर में भी हो सकता है। चेहरे के गुज़लात उज़लात जो होते हैं ये थोड़े टेंस रहते हैं, उनमें दर्द होने लगता है। फिर कान के इर्द गिर्द तकलीफ हो सकती है, दांतों की हसासियत हो सकती है, दांतों में दरार पड़ सकती है, ये दांतों की सतह का घिस जाना हो सकता है। तो बाज़ों में जबड़ा खोलने की या दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है अगर टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट भी इन्वॉल्व हो जाए। इसकी तशख़ीस ज़्यादातर हिस्ट्री से और एग्जामिनेशन से होती है। इसके अंदर उसकी प्रॉपर हिस्ट्री सिर्फ साइकियाट्रिस्ट के काम नहीं बल्कि इसको हम ये भी देखेंगे कि डेंटल हिस्ट्री और डेंटल सर्जन से भी मदद लेना बेहतर होता है ताकि पता चले कि इसकी हम प्रॉपर तशख़ीस कर सकें। सबसे पहले इसके मुहर्रिकात को समझना ज़रूरी है इलाज के सिलसिले में। ज़ाहिरी बात है, पहले तो अगर इलाज आप जब ही कर सकते हैं जब आप मुहर्रिकात को दूर करें जिनकी वजह से है। यानी अगर बेचैनी है, असाबी तनाव है, तो उस चीज़ को रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस के ज़रिए कम किया जाए या काउंसलिंग की जाए या साइकोथेरेपी की जाए। और अगर इन सब चीज़ों से सही ना हो रहा हो, फिर एक होता है जिसको हम डेंटल सर्जन के हवाले से पहले जितनी और हमने बातें की थी उनको भी सही किया जाए। स्लीप हाइजीन को यहाँ पर भी सही करना ज़रूरी है। और जब सब चीज़ें ठीक हो जाएं तो फिर भी एक चीज़ में हो रही हो तो उसके लिए आप ये कर सकते हैं कि आप उनसे कहें कि नाइट गार्ड होता है एक, या ऑक्लूजल स्प्लिंट होता है, उसको लगाया जा सकता है जिसको हम डेंटल ट्रीटमेंट कहते हैं। तो जनाब, इसके अंदर मेन चीज़ अगर हम देखें तो क्या है, जिन मुहर्रिकात से हो रहा है, बाद दवाइयों से भी ब्रुक्सिज़म होता है, तो जिन दवाइयों से हो रहा है उनका इस्तेमाल ना करना। जिन वजूहात की वजह से हो रहा है जैसे अल्कोहल वगैरह या ज़्यादा तनाव, बेचैनी, उनको ख़त्म करना। और अगर किसी भी तरीके से सही ना हो रहा हो तो फिर डेंटल गार्ड इस्तेमाल करना, नाइट गार्ड या डेंटल ट्रीटमेंट करवाना। ओके, शुक्रिया।